Now, a tragic and absolutely horrifying story. A national player and a fencing champion has died after he was pushed off a train allegedly by railway police personnel. All this because he had refused to pay a fine of 200 rupees. The incident occurred on Thursday afternoon. The family says Hoshiyar Singh's only mistake was that he sat in the women's coach. Singh was returning to Mathura from Kasganj in Uttar Pradesh after his son's head shaving ceremony. According to the family, he had come to the women's coach to see his ailing wife after he was informed about her illness. The railway police personnel asked him to pay a fine of 200 rupees for sitting in the coach, but when Hoshiyar refused to pay up, instead saying that he would get off at the next station, he was pushed off the train. वो कासगंज से मथुरा आ रहे थे और जो जानकारी अभी तक प्राप्त हुई है वो महिला कोच में बैठे हुए थे। वरिष्ठ अधिकारी मौके पर भेजे गए हैं और जांच के आदेश दिए गए हैं। एक बार रिपोर्ट आ जाए तो उसमें प्रभावी कार्रवाई की। लेकिन उसके परिवार का आरोप है कि 200 रुपए की उनसे मांग की गई कि आप महिला कोच में जा रहे हैं, 200 रुपए दीजिए और आप चले जाइए। ये उनके परिवार का आरोप है, ये हो सकता है और इसीलिए वरिष्ठ अधिकारियों का जांच दल भेजा गया है। जांच की रिपोर्ट का इंतजार कीजिए, प्रभावी कार्रवाई। मेरी तबीयत खराब हो गई थी, मैंने उनको फोन करके बुलाया था लेडीज डब्बे में। वो मुझसे बात यही कर रहे थे ना जी, आज पुलिस आ गई। उन लोगों ने कहा तो इस डब्बे में क्या कर रहा है, ऐसे क्या गाड़ी चलने लगी, इसलिए मैं उन लोगों ने उसको बाहर धक्का दे दिया, वो फंस गया। मैं रिक्वेस्ट करी थी 2 मिनट से मेरी सी बात करा दो, उन लोगों ने नहीं सुना। साथ ही उनको बड़ी से बड़ी सजा मिले। ये है कल 21/7/15 को होशियार सिंह और प्रौद्योगिकी सन अमीर सिंह निवासी लक्ष्मीनगर जमुनापार थाना मथुरा अपनी पत्नी व परिवार के साथ पटियाली से मथुरा जा रहे थे। गाड़ी संख्या 55-341 से सिकंदराबाद स्टेशन पर जो मृतक है वो पानी पीने के लिए उतरा था और गाड़ी से चढ़ते समय फिसल के फंस के कट गया गाड़ी से। लेकिन परिवार वालों का आरोप है कि सिपाहियों ने इसे खींचा, इसे नीचे गिर गया, जिससे मृत्यु हो गई कट गई। उनकी तहरीर के आधार पर मुकदमा पंजीकृत कर लिया गया। सबको पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया, विवेचना जारी है।